दीपक संग पूजा जी, आप दोनों के लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। दीपक जी, तेरे बगैर हमें इस जिंदगी की जरूरत नहीं। कि पूजा जी, तेरे बगैर हमें इस जिंदगी की जरूरत नहीं। तेरे सिवा हमें किसी और की चाहत नहीं। तुम ही रहोगे हमेशा इस दिल में, किसी और को मेरे दिल में आने की इजाजत नहीं। आई लव यू दीपक जी।